का कवर उतारूंगा। इसका व्हील भी जो है ना गाड़ी के नीचे रख देते हैं। जो दूसरा व्हील है वो भी मैंने खोल दिया और उसको गाड़ी के नीचे रख दिया, ताकि ये आपके लिए जो है ना इजाफी सेफ्टी होगी। सो गाइस, पहले जो है मैंने लेफ़्ट साइड जो है उसको खोला था, अभी जो है राइट साइड को खोल रहा हूँ। तो चलें, इसके भी जैसे कहा है कि ये वाले नट और ये वाला एक नट, अगर आप इसको भी सारे को बाहर निकालना चाहते हैं तो एक ये नट और एक ये वाला नट ओपन करें, और एक ये वाला नट और एक इसके नीचे है ना, ये दोनों नट मीन्स के दो ये प्लेट के हो गए और ये हो गए ब्रेक के। और अगर इस सांचे को भी आप बाहर निकालना चाहते हैं तो इसके पीछे 19 नंबर के इसके भी 2 नट लगे हुए हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये वाला नट, ये भी जो है ना 2 ही होते हैं, इसको भी आप जो है ना आसानी के साथ खोल सकते हैं। तो ये पूरी प्लेट और ये शू जो है बाहर आए। तो चलें अभी शू को बाहर निकालते हैं। तो जी हाँ गाइस, ये 13 की चाबी है और इसको भी जो है आपने पीछे की तरफ खोलना है। तो इस तरह से, ठीक है, ये भी बाहर आ गए, इसको भी साइड पे रख देते हैं। और इसको जो है ना, ये एक ब्रेक का जो है ना क्लम्प होता है, जिससे आपको पता चलता है कि हमारे शू जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं कि अभी हैं। इसको सिर्फ ऊपर की तरफ करना है और पीछे को खींच लेना है, ठीक है, ऐसे इसको उतार देना है। तो ऐसे फिर आपने इसको भी फिर निकाल लेना है आसानी तरीके से, बिल्कुल आसान है तरीका। इसको भी आप यहाँ से बाहर निकाल सकते हैं ऐसे, ठीक है। चले अभी जो है ना, ये देखें, मैं इसकी बात कर रहा था दूसरी साइड पे, ये जो है ना ये चीज़, ये देखें ये कितनी बाहर है। अभी इसको इसके बराबर करना को फिर पीछे की तरफ जो है ना प्रेस करेंगे और ये पीछे चली जाएगी। तो चलें इसको भी जो है ना साइड पे रख देते हैं इस तरह, ताकि हमको इस चीज़ को जो है ना महफूज करना है। ये यहाँ पे जो है ना तेल का सिस्टम होता है और इसको हमने जो है ना बिल्कुल ही मिस रखना है, इसको कुछ ना हो। तो चलें अभी शू को मैं जो है ना बाहर निकाल लेता हूँ। बिस्मिल्लाह, एक और दूसरा, बिस्मिल्लाह। तो ये दोनों शू जो है बाहर निकाले। आप अगर चाहें तो इस तरह चेंज भी कर सकते हैं। तो चलें की तरह इसको भी जो है मैं ऊपर से खराश लेता हूँ इसके साथ जो मैंने ख़रीदा है आज। ये भी जो है प्लेन हो चुका है, देखें बिल्कुल प्लेन हो चुका है। तो जी गाइस चेक करें अब, है देखें, अब ये पीछे को भी मूव होता है, देखें ये ऐसे। ओ हाथ तो बिल्कुल ही काले हो चुके हैं। इतना ही काम है, अभी मैं अपने हाथ साफ कर लूँ। हम देसी लोग इस तरह ही काम करते हैं, हैंड छुए कहाँ हमारे हाथों पे टिकते हैं। साफ हो गए। चलें अभी जो है शू को फिर दोबारा से वापस लगाते हैं उनकी जगह पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और दूसरा अब यहाँ पे आएगा। सिंपल से इन दोनों को जो है ना इस तरह लगा देना। और अब लास्ट सीन है जो हमने करना है, जो मैंने आपको पहले बताया कि
सॉरी बच्चे जो हैं वो शोर कर रहे हैं यहाँ पे। सो गाइस, अब मैं इसके साथ ही जो है ना इसको पीछे कर दूंगा इस चीज़ को। ये देखें ये कितनी ज़्यादा बाहर है, ये आपको नज़र आ रहा है ना, ये कितनी बाहर है। अभी इस चीज़ को मैं अंदर करूँगा, इसको ऐसे रखूँगा इधर और इस तरह करके ना इसके अंदर से तो इसको बैक की तरफ मूव। तो देखें ये बिल्कुल जो है ना अब पीछे की तरफ मूव हो गया। देखें पहला और अब का फिर ज़्यादा जो है ना बेहतर हो गया। अब इसको जो है ना मैं ऐसे ही, ये पहले तार है अंदर से निकालूंगा इसके, और अभी इसको जो है ना नीचे बंद कर देते हैं। जी गाइस, अभी जो है ये बिल्कुल ठीक हो चुका है। देखें ये बिल्कुल जो है ना अपनी जगह पे बैठ चुका है। बस इतना ही काम था, तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुका है। गाइस फाइनली जो है ना अभी मैंने ये कंप्लीट किया और गाड़ी को अभी स्टार्ट किया, क्योंकि जब आप ये टायर को कंप्लीट कर लेते हैं तो फ़ौरन चलाना नहीं है, क्योंकि वो पंप होता है वो अपनी जगह को एडजस्ट करता है। तो चले अभी मैं इसकी ट्राई करता हूँ और अपने दोस्त को कहता हूँ कि आप जो है ना मेरा मोबाइल पकड़ के रखें ताकि वो आवाज़ तो नहीं आती दोबारा। तो उम्मीद है इंशाल्लाह नहीं आएगी। तो गाइस अभी जो है मैं गाड़ी को चला के चेक करता हूँ, आगे से भी मट्टा हटा दें। पहले एक या दो बार जो है ना आपने ब्रेक को प्रेस करना है ताकि आपको फील हो जाए कि हाँ ब्रेक जो है अभी ठीक हो चुकी है। 2-3 बार आप प्रेस करेंगे ब्रेक जो है वो बिल्कुल ऐसे होगी जैसे उसमें कोई ताकत ही नहीं है, लेकिन चौथी बार करेंगे तो वो फिर अपने प्रेशर में आ जाएगी। तो चलें अभी ट्राई करते हैं। तो भाई जैसा कि आपने देखा मैंने अभी ब्रेक लगाई है, कोई आवाज़ नहीं आई ब्रेक में से। तो दोबारा फिर चेक करते हैं। एक बार मैं पीछे जाता हूँ फिर मैं आगे आऊँगा। तो भाई देखें माशाल्लाह कोई आवाज़ नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आवाज़ जो है आपने देखा है, मैंने 2-3 बार ट्राई किया है लेकिन आवाज़ नहीं आई। तो अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसी आवाज़ आए तो आप ऐसा दोनों व्हील्स को खोल के वो जिस तरह मैंने इस वीडियो में बताया आप इस तरह कर सकते हैं। तो वीडियो पसंद ही गया है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।